गुड मॉर्निंग बच्चे, कैसे हो आप लोग। तो आज हम सिखाने वाले हैं आप लोग को जानवर के नाम, एनिमल्स के नेम। ठीक है, तो हम लोग का जितना हो सके उतना जानवर का नाम सीखेंगे बच्चों, है ना। उसका हिंदी भी सीखेंगे और इंग्लिश भी। चलो बच्चों शुरू करते हैं, है ना। एनिमल मतलब क्या होता है, जानवर, है ना। जानवर, एनिमल दो प्रकार के होते हैं बच्चों, एक होता है जंगली जानवर और एक होता है पालतू जानवर। ठीक है, तो आज हम लोग जंगली जानवर के बारे में जानेंगे जो जंगल में रहते हैं। ठीक है, तो जंगल में क्या रहता है, भालू, हाथी, शेर, लायन, टाइगर, तो सारे के जानेंगे। ठीक है बच्चों, तो सबसे पहले सबसे बड़ा जानवर क्या होता है, एलिफेंट। ठीक है, एलिफेंट, एलिफेंट का स्पेलिंग क्या होगा बच्चों, ELEPHANT, एलिफेंट। एलिफेंट मीन्स, बोलो बोलो, हाथी। ठीक है, हम लोग एक जानवर का नाम सीख गए ना बच्चों, उसके बाद कौन सा जानवर होता है, लायन। तो लायन को कैसे लिखते हैं बच्चों, LION, लायन। लायन मीन्स शेर। ठीक है, तो हम शेर लिख दिए। ठीक है बच्चों, और कौन सा जानवर होता है बताओ, कैट। ठीक है, कैट पालतू भी, उसको जंगली जानवर ही होता है बेटा। ठीक है, कैट का स्पेलिंग क्या होता है, CAT, कैट। कैट मीन्स बिल्ली, म्याऊ म्याऊ। उसके बाद दोस्तों टाइगर, टाइगर मीन्स बाघ। ठीक है, स्पेलिंग क्या होगा, TIGER, टाइगर। टाइगर मीन्स बाघ। ठीक है, तो इस प्रकार से हम लोग सीख रहे हैं। कितना सीख गए बच्चों, एलिफेंट, लायन, कैट, टाइगर, और अभी सीखेंगे। ठीक है, और बताओ पांचवा में क्या आएगा, बताओ बताओ जल्दी बताओ। भालू देखे हो बच्चों, भालू को इंग्लिश में बियर बोलते हैं। स्पेलिंग क्या होता है, BEAR, बियर। बियर मीन्स भालू, है ना बच्चों, भालू। और बताओ पांचवा हो गया ना बच्चों, अब छठा में क्या होगा, बताओ बताओ जल्दी बताओ। ठीक है, तो कंगारू, कंगारू भी होता है बच्चों। कंगारू मीन्स कंगारू होता है। कंगारू एक ऐसा जानवर होता है ना बच्चों, अपना जो बच्चा होता है ना, उसको वो थैली में लेके चलता है। ठीक है, कंगारू। बच्चों अभी हम लोग क्या क्या सीखे, एलिफेंट। एलिफेंट मीन्स हाथी, है ना। तो इसको क्या बोलते हैं बच्चों, क्या ये, हाथी। हाथी। लायन, लायन मीन्स शेर। कैट, कैट मीन्स बिल्ली। टाइगर, टाइगर मीन्स बाघ। आप लोग बोलो बच्चों। ठीक है, बियर, बियर मीन्स भालू। कंगारू, कंगारू मीन्स कंगारू। कंगारू। अब हम लोग क्या सीखे, एक दो तुम लोग ही बताओ बच्चों। तुम लोग जानवर नहीं देखे हो, जंगल के जानवर, लोमड़ी। लोमड़ी। लोमड़ी को क्या बोलते हैं इंग्लिश में, बताओ, हॉक्स। हॉक्स मीन्स क्या होता है बच्चों, लोमड़ी। लोमड़ी। ठीक है, ठीक है। और सियार जानते हो बेटा, सियार को जानते हो, सियार जो बोलते हैं ना, हुए हुए, जाड़ों के दिन में वो निकलता है। ठीक है, जब उसको तेज से ठंड लगती है ना, तब वो आवाज मारता है। अपने दादाजी को पूछना, वो बता देंगे। ठीक है, तो उसको क्या बोलते हैं, सियार को इंग्लिश में जेकल। जेकल, जेकल मीन्स क्या होता है बच्चों, सियार। ठीक है, और बताओ बच्चों, 9 में और जानवर का नाम बताओ, बोलो बोलो जल्दी बोलो। ठीक है, लोमड़ी। लोमड़ी। ठीक है। एक होता है बच्चों चीता, जिसको बोलते हैं पेंटर, पेंथर बोलते हैं। पेंथर स्पेलिंग क्या होगा, PANTHER, पेंथर। पेंथर मीन्स क्या होता है, चीता। ठीक है बच्चों, चीता। चीता एक ऐसा जानवर है ना बच्चों को, वो पेड़ पे चढ़ के भी शिकार कर सकता है। ठीक है,
चीता एक ऐसा जानवर है कि पेड़ पे भी चढ़ जाएगा, ठीक है। और बताओ, और क्या होगा, बोलो। तो बच्चों अभी तक हम लोग 9 का सीख लिया। अब और कौन सा जानवर होता है जंगल में? हिरन, है ना। हिरन को क्या बोलते हैं? हिरन। डियर, DEAR, डियर। डियर मीन्स हिरन, ठीक है। याद रखना बच्चों, ठीक है। ओके। और डियर के बाद और सीखो, डियर के बाद क्या होता है? देखो सांप भी एक जानवर है बच्चों, जो कि जंगल में पाए जाते हैं, ठीक है। तो सांप को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? स्नेक। स्पेलिंग क्या होगा? SANAKE, स्नेक। स्नेक मीन्स सांप, ठीक है बच्चों। ओके सर। अब अगला जानवर क्या होगा बताओ, बताओ बताओ। अगला जानवर होगा जेब्रा, ठीक है। जेब्रा। जेब्रा मीन्स जेब्रा का स्पेलिंग क्या होगा? जेड, है ना। ZABRA, जेब्रा। जेब्रा मीन्स क्या होता है? जेब्रा मीन्स जेब्रा होता है, ठीक है बच्चों। यस सर। तो आज हम लोग क्या क्या सीखे? एलिफेंट, लायन, कैट, टाइगर, बियर, कंगारू, फॉक्स, जैकल, पैंथर, डियर, स्नेक, जेब्रा, है ना। और एलिफेंट को क्या बोलते हैं? हाथी। लायन को क्या बोलते हैं? कैट को क्या बोलते हैं? तुम लोग ही बोलो। टाइगर को क्या बोलते हैं? बियर को क्या बोलते हैं? कंगारू को क्या बोलते हैं? कंगारू। फॉक्स को क्या बोलते हैं? लोमड़ी। जेकल को क्या बोलते हैं? सियार। और गांव में इसको और भी कुछ बोलते होंगे, ठीक है बच्चों। पेंटर। पेंटर मीन्स क्या होता है? चीता। डियर मीन्स क्या होता है? हिरन। स्नेक मीन्स क्या होता है? सांप। और जेब्रा मीन्स जेब्रा, ठीक है बच्चों। तो हम लोग अगले वीडियो में स्पेलिंग के साथ सीखेंगे। तो अपना ख्याल रखना बच्चों। जय हिंद।